Hi guys, welcome to my channel. Okay, so in this video I'm going to discuss about an important update. देखिए एसएससी ने स्किल टेस्ट के लिए रिवाइज्ड गाइडलाइंस रिलीज़ करी है 20th जून आज रिलीज़ करी है। ठीक है, इसकी वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट नोटिस रिवाइज गाइडलाइंस फॉर इवैल्यूएशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट स्लैश DEST। ठीक है, डेटा एंट्री स्किल टेस्ट। तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट में देख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद ये जो इम्पोर्टेंट नोटिस आया है, ठीक है, ये कुछ इंडिकेट करता है कि शायद हमारा जो टाइपिंग टेस्ट है वो ऑफलाइन हो सकता है। ठीक है, ऑनलाइन ना होकर ऑफलाइन हो सकता है। अभी बिल्कुल कंफर्म नहीं है। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों रीज़न है ये। ठीक, दूसरी चीज़, इसमें पैराग्राफ चेंजिंग के बारे में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बोली गई है। टैब की को कैसे यूज़ करना है सही तरीके से वो बताया गया है। ठीक है, उसके बाद कुछ पुरानी चीज़ें ही हैं, ठीक है, उनको मॉडिफाई करके बताया गया। और स्पेस बार के लिए भी एक चीज़ बोली है इस वीडियो में। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, मस्ट वॉच वीडियो टिल एंड, ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। उससे पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा। देखिए एसएससी स्किल टेस्ट गाइडलाइंस PDF अगर आप ऐसे गूगल करेंगे तो आपको गूगल पे ना एक गलत PDF मिलेगी। मैं आपको वो चीज़ पहले दिखा दे रहा हूँ क्योंकि ये एक नोटिस सही नहीं है ये। ठीक है, मे बी ये थोड़ा पुराना नोटिस है एसएससी का। मैं आपको एक सेकंड इसमें दिखा रहा हूँ कि ये चीज़ गलत क्या लिखी है। इसमें ये है कि हम लोग को यहाँ पर अटेस्टेड कॉपीज़ लानी है। ठीक है, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह विद ओरिजिनल्स एट द टाइम ऑफ टाइप राइटिंग टेस्ट फेलिंग विच दे मे नॉट बी एबल टू एडमिटेड टू द टेस्ट। तो ये गलत है, ये बहुत पुराना नोटिस है, तो इस पर आप ना जाइएगा तो अच्छा रहेगा। ठीक है, अगर आप यहाँ पर डालेंगे, ठीक है, एसएससी स्किल टेस्ट गाइडलाइंस PDF, तो दिस इज़ रॉन्ग। ठीक है, फर्स्ट वाला लिंक है वो गलत है। यहाँ पर आप एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, यहाँ पर आपको जो दिया हुआ है 20 जून का लिंक, यही है इंपॉर्टेंट नोटिस। ठीक है, आज का जो कि बिल्कुल अपडेटेड है। डिस्कस कर लेते हैं फटाफट। आई विल ट्राई टू कीप द वीडियो इन शॉर्ट। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर नेचर ऑफ मिस्टेक्स की बात करी गई है। दो तरह की मिस्टेक है, फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक। अगर आप किसी भी टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे प्रैक्टिस करते हैं, टाइपिंग बाबा हो गया या सोनी टाइपिंग ट्यूटर हो गया, टाइपिंग मास्टर 10 फास्ट फिंगर्स, कोई भी हो गया, ठीक है, RKC नवादा, एनीथिंग, तो उसमें फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक एसएससी के अकॉर्डिंग ही होती है। बट यहाँ पर कुछ न्यू गाइडलाइंस हैं, तो इसको सबसे पहले चेक कर लेते हैं। ठीक है, फॉर एवरी ओमिशन ऑफ अ वर्ड। ठीक है, अब अगर कोई भी वर्ड ओमिट होता है, यानी कि मान लीजिए आपने कोई वर्ड गलती से आपसे मिस हो गया, ठीक है, आपने टाइप नहीं किया। फॉर एवरी सब्सटीट्यूशन ऑफ वर्ड, ठीक है, अगर आपने उस वर्ड की जगह कोई गलत वर्ड टाइप कर दिया, ठीक है, कोई अलग वर्ड सब्सटीट्यूट कर दिया, तो उसके लिए भी आपका फुल मिस्टेक काउंट होगा। यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता जाऊँगा जो चीज़ समझाने लायक होगी। आफ्टर दैट थर्ड पॉइंट इज फॉर एवरी एडिशन ऑफ अ वर्ड। मान लीजिए अगर आपने कोई भी एक एडिशन वर्ड लिख दिया, जैसे एसएससी स्किल टेस्ट है तो आपने एसएससी स्किल टाइपिंग टेस्ट लिख दिया। टाइपिंग जो वर्ड है वो मान लीजिए नहीं दिया था पैसेज में, नॉट फाउंड इन द पैसेज, बट आपने फिर भी लिख दिया, तो वो भी एक आपका फुल मिस्टेक काउंट होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे फुल मिस्टेक्स की बात कर रहा हूँ। फुल मिस्टेक क्या होता है ये भी जान लीजिए। मान लीजिए यहाँ पे मैंने लिखा मिस्टेक। मिस्टेक मतलब कि अब इस मिस्टेक में कितने आपके की स्ट्रोक्स हैं। ठीक है, आपने की स्ट्रोक मतलब कि जितनी बार आपने की प्रेस की है। अब यहाँ पर 7 लेटर का ये वर्ड है, तो यानी कि फुल मिस्टेक मतलब कि आपके पूरे 7 स्ट्रोक एज अ मिस्टेक काउंट होंगे। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल मिस्टेक आपकी कम से कम हो तो ज़्यादा अच्छा है, तभी आपकी एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी और वहाँ पर आपके कम से कम एरर होंगे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। इसमें लिखा है फॉर एवरी स्पेलिंग एरर। अब मान लीजिए आप कोई भी स्पेलिंग का एरर करते हैं, रिपीटेशन हो गया, कोई भी वर्ड को रिपीट किया या ऐड किया, एडिशन किया, ओमिट, सब्स्टिट्यूशन। अब यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, स्पेलिंग की जगह अगर आपने स्पेलिंग की ये वाली स्पेलिंग नहीं लिखी, अगर आपने सीपलिंग्स लिख दिया या सेपलिंग लिख दिया या स्पीलिंग लिख दिया, कुछ भी लिख दिया, गलत लिख दिया, तो वो फुल मिस्टेक होगा। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट है रिपीटेशन ऑफ वर्ड, यानी कि जैसे मान लीजिए आई शैल बी ग्रेटफुल की जगह आपने लिख दिया आई शैल बी ग्रेटफुल, या आई मेड अ मिस्टेक, ऐसे फंबल करके बोलते हैं, आई एम सॉरी ऐसे करके, 2 बार आया या 2 बार शैल हो गया, तो ये फुल मिस्टेक होगा। उसके बाद इनकम्प्लीट वर्ड, अगर कोई भी वर्ड इनकम्प्लीट है, मान लीजिए फुल मिस्टेक लिखा है या आपने मिस्टेक की जगह मिस्टक कर दिया, ऐसे कर दिया, तो ये भी फुल मिस्टेक होगा। ठीक है, ओके, इसके बाद आते हैं हाफ मिस्टेक पे। अब यहाँ पे एसएससी से एक छोटी सी गलती हो गई है, वो क्या है, हाफ मिस्टेक में यहाँ पे भी लिखा हुआ है द फॉलोइंग एरर्स आर ट्रीटेड एज फुल मिस्टेक। ठीक है, तो देखिए यहाँ ऊपर भी फुल मिस्टेक लिखा है, नीचे भी फुल मिस्टेक लिखा है, तो ये अब एसएससी ऑफिशियल्स की तरफ से टाइपिंग एरर है ये। ठीक है, तो एक ये सही बात नहीं है कि वो लोग अपने इम्पॉर्टेंट नोटिस में भी, जिसमें कि वो लोग रिवाइज्ड गाइडलाइंस रिलीज कर रहे हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, उसमें भी वो लोग एक टाइपिंग एरर कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं।
मे बी एसएससी एक कोरिजेंडम सा निकाले, आई डोंट थिंक सो इतनी छोटी सी चीज़ के लिए निकालना चाहिए, बट ये अंडरस्टूड है, ठीक है। हाफ मिस्टेक्स में 5 पॉइंट्स दिए हुए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इज सबसे पहला स्पेसिंग एरर। स्पेसिंग एरर में अगर मान लीजिए आई हैव की जगह आपने आई स्पेस एच स्पेस ए वी ई कर दिया तो ये गलत हो जाएगा, ये आपका हाफ मिस्टेक काउंट होगा। हैव है ना, तो अब जैसे हैव में मान लीजिए जितने भी स्ट्रोक्स हैं उसका हाफ, ठीक है, उसका हाफ आपका मिस्टेक काउंट होगा। यहाँ पे हैव में 4 स्ट्रोक होते हैं तो आपके सिर्फ 2 स्ट्रोक ही मिस्टेक काउंट होंगे। आफ्टर दैट रॉन्ग कैपिटलाइजेशन। अब मान लीजिए अगर रॉन्ग कैपिटलाइजेशन में आपने मान लीजिए स्किल टेस्ट है, ठीक है, मान लीजिए स्किल टेस्ट है ऐसे लिखना है और आपने स्किल की जगह के को कैपिटल कर दिया है ना, या फिर टी कैपिटल नहीं है और आपने टी कैपिटल कर दिया, तो ये जो रॉन्ग कैपिटलाइजेशन हुआ है ना इसका भी आपका हाफ मिस्टेक लगेगा, ठीक। इसके बाद पंचुएशन एरर्स। पंचुएशन एरर है कुछ, ठीक है, अगर आप पंचुएशन मार्क को ओमिट कर देते हैं या ऐड कर देते हैं कोई एक्स्ट्रा या फिर कोई एक अनदर, जैसे मान लीजिए फुल स्टॉप दिया और आप कॉमा लगा देते हैं तो वो भी एक हाफ एरर होगा, ठीक। ट्रांसपोजिशन एरर। अब देखिए ट्रांसपोजिशन एरर क्या होता है, अगर मान लीजिए आपने कोई भी वर्ड जैसे आपने इंटरचेंज कर दी उसकी पोजीशन, ठीक है, तो यहाँ पर आई होप है और आपने आई होप की जगह होप आई लिख दिया तो वो एक ट्रांसपोजिशन एरर होगा, हाफ मिस्टेक। लास्ट पॉइंट इज पैराग्राफिक एरर्स। अब पैराग्राफिक एरर्स क्या होते हैं, देखिए पैराग्राफिक एरर्स ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से समझिएगा। मैंने लास्ट टाइम अपनी एक वीडियो में आरटीआई शेयर करी थी और उसमें सिर्फ एक पैराग्राफ ही दिया जाता है हम लोगों को टिल डेट, लेकिन अब क्या हो रहा है इसमें पैराग्राफिक एरर की अगर बात करी गई है तो इसमें आपको यही बोल रहा है कि आप जब नया पैराग्राफ टाइप करना स्टार्ट करेंगे तो उसकी जो बिगनिंग है वो आपको एक टैब की प्रेस करने के साथ करनी है। टैब की क्या होता है, टैब की को अगर आप एक बार प्रेस करेंगे तो वो आपका जो स्पेस काउंट है, आई सपोज 1.5 इंच की स्पेस लेता है वो। अब देखिए मानिए मैंने यहाँ पे टैब की प्रेस किया तो यहाँ पर स्किल टेस्ट ऐसे आपको लिखना है, यहाँ से ऐसे आपका पैराग्राफ स्टार्ट होना चाहिए। ये नहीं कि अगर आपने यहाँ से पैराग्राफ यहाँ पर यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, एंटर प्रेस किया और यहाँ पे लिख दिया स्किल टेस्ट, तो ये गलत हो जाएगा। ये वाला सही है, ऊपर वाला जो कि ये पूरा एक टैब एक ही स्ट्रोक है, ठीक है, यहाँ पे पूरा स्ट्रोक्स का खेल है। अगर आप यहाँ पे मैं एक बैक स्पेस प्रेस करूँगा तो ये एक बार में रिमूवर है। अगर आप सोचेंगे कि यार मैं टैब प्रेस नहीं करता हूँ, मैं 4-5 बार या 10-12 बार मैं स्पेस दबा देता हूँ उससे काम चल जाएगा, तो नहीं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे स्ट्रोक्स हो गए हैं। देखिए कितने सारे स्ट्रोक्स हो गए, तो पूरा स्ट्रोक्स का खेल है। अगर आप टैब नहीं प्रेस करेंगे तो आपको लास्ट में प्रॉब्लम आएगी, बिल्कुल एंड में वहाँ पर आपको टाइप नहीं कर पाएंगे पूरा पैसेज, ठीक है। मान लीजिए आपने विल बी ट्रीटेड हाफ मिस्टेक है तो आप शायद वहाँ पैसेज के लास्ट में सिर्फ विल बी या फिर ट्रीटेड तक ही टाइप कर पाएँ, हाफ मिस्टेक आप लास्ट में टाइप नहीं कर पाएंगे एट द एंड ऑफ पैसेज, ठीक है। एनी करेक्शंस मेड बाय पेन और पेंसिल विल बी ट्रीटेड एज ए मिस्टेक। अब ये इंडिकेट करता है करेक्शंस कब होते हैं, जब हम उसका प्रिंट आउट निकालते हैं। और कोविड के बाद से ऑनलाइन टेस्ट ही हो रहा है, मास्टर टेक्स्ट पैसेज दिया जाता है और नीचे हमें टाइपिंग एरिया में टाइप करना होता है और ऑटोमेटिक सबमिट हो जाता है। बट यहाँ पर करेक्शंस की बात कर रहा है वो, तो मे भी हो सकता है वो स्किल टेस्ट की बात कर रहा है, स्टेनोग्राफी टेस्ट भी होते हैं, तो ये अभी बिल्कुल ऐसा उन्होंने बताया नहीं है कि ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, बट एक ये इंडिकेशन है। बाकी यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी जो आपको लैंग्वेज दी हुई है उसी में आपको टाइप करना है, लैंग्वेज आपकी चेंज नहीं होगी, जो आपने मीडियम ऑप्ट किया है उसमें टाइप करना है। अगर आपने इंग्लिश किया है तो इंग्लिश में टाइप करना है, हिंदी किया है तो हिंदी में टाइप करना है, चेंज नहीं होगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट टैब की का मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। एवरी पैरा वेयर द स्पेस गिवन विदाउट प्रेसिंग द टैब की विल बी ट्रीटेड एज हाफ मिस्टेक। आपकी वो हाफ मिस्टेक काउंट हो जाएगी और आपके स्ट्रोक्स भी वेस्ट हो जाएंगे वहाँ पर, ठीक है। कैंडिडेट आर नॉट रिक्वायर्ड टू रिपीट द पैसेज, आपको पैसेज रिपीट नहीं करना है, ठीक है। दे आर अलाउड टू रिवाइज एंड करेक्ट द मिस्टेक्स। मान लीजिए आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत अच्छी है, 10 मिनट की बजाय आपका टाइपिंग टेस्ट 8 मिनट में खत्म हो जाता है, तो आखिरी के 1 मिनट में आप अपना टाइपिंग जितना भी कंटेंट टाइप किया उसको आप रिवाइज कर सकते हैं, कोई मिस्टेक हुई तो उसको सही कर सकते हैं, ठीक है। ये लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ओनली 1 स्पेस इज टू बी इंसर्टेड आफ्टर द कॉमा फुल स्टॉप मार्क ऑफ इंटरोगेशन। अब देखिए मैं यहाँ पर फटाफट क्लियर कर देता हूँ, जैसे कि स्किल टेस्ट लिखा है, स्किल टेस्ट के बाद स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ लोअर डिवीजन क्लर्क, ठीक है। लोअर डिवीजन क्लर्क के अलावा किसके लिए है, डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए है, तो मैंने कॉमा लगा के लिखा डेटा एंट्री ऑपरेटर, ठीक है। ऑपरेटर के बाद मैंने कॉमा लगाया क्योंकि ये जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के लिए भी है। एक दबाया तो ठीक है, अगर ये दोबारा प्रेस किया तो ये मिस्टेक हो जाएगा। मुझे यहाँ पर 2
2 स्पेस बार नहीं देनी है, केवल एक ही देनी है। अगर आप यहाँ पे दूसरी देंगे तो आपको लास्ट में दिक्कत आएगी। ऐसा नहीं है कि इसको रिमूव नहीं कर सकते, ओके सो ऐसा नहीं है कि इस स्पेस को आप रिमूव नहीं कर सकते, लास्ट में आप स्पेस को रिमूव कर सकते हैं। अभी जैसे हैंड टू हैंड मैंने रिमूव कर लिया तो लास्ट में मुझे प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट आपने अगर यहाँ पर एक और स्पेस दे के आपने यहाँ टाइप कर दिया जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, ठीक है, तो ये जो एक मिस्टेक जो है ना, ये यहाँ पर फालतू मैंने स्पेस डाल दी यहाँ पर, तो ये स्पेस आपको बाद में जाकर ढूंढनी पड़ेगी। जैसे आपका 8 मिनट में हो गया है, 2 मिनट बचे हैं, बट आपका जैसे एक वर्ड लास्ट का बच रहा है, ठीक है, ये बच रहा है, जैसे मिस्टेक बच रहा है आपका, और ये टाइप नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एक स्पेस फालतू है। अगर टाइप होगा भी तो वो विदाउट स्पेस होगा, तो आपको ऊपर जाके ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे आप ढूंढेंगे जाकर ऊपर, और नीचे यहाँ पर एक अगर एक्स्ट्रा स्पेस हटाएंगे तब आपका ये मिस्टेक वाला विद स्पेस नीचे टाइप हो पाएगा। सो आई सपोज आई एम क्लियर ऑन दिस स्पेस वाली जो बहुत कैंडिडेट्स को डाउट था। आई होप आई एम क्लियर ऑन दिस, ठीक। बस अब लास्ट पॉइंट में ये लिखा है कोई भी इररिलेवेंट मैटर टाइप नहीं करना आपको, वो मिस्टेक काउंट होगा। और एनी इनकम्प्लीट वर्ड अराइजिंग ड्यू टू एनी रीज़न, कोई भी इनकम्प्लीट वर्ड टाइप नहीं करना है, वो एक फुल मिस्टेक होगा। तो यही थी एसएससी की कुछ इम्पॉर्टेंट जो भी उसने रिलीज़ किए हैं रिवाइज्ड गाइडलाइंस, और मेक श्योर कि आप इनको अच्छे से फॉलो करें, ठीक है। अब टाइपिंग टेस्ट ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा ये अभी क्लियर नहीं है, इसमें मोस्ट प्रोबेबली ऑनलाइन ही होना चाहिए क्योंकि आखिरी लास्ट 2 टाइम से ऑनलाइन ही कंडक्ट हो रहा है। बाई चांस अगर ऑफलाइन होता भी है तो मेक श्योर कि आप रेडी रहें इस चीज़ के लिए। टाइपिंग आप कंटेंट कोई भी आप न्यूज़पेपर से या बुक से जिसमें आपका जो कंटेंट है वो अच्छे फॉन्ट में हो, एटलीस्ट 14 का फॉन्ट साइज़ हो ताकि आपको देखने में दिक्कत ना आए, उससे टाइप करें। सेकेंड थिंग, अगर मैंने एक टाइपिंग साउंड की वीडियो डाली थी, आई सपोज कि आई डोंट थिंक सो किसी ने उसको इतना सीरियसली लिया होगा, बट इस चीज़ को सीरियसली लीजिए आप, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में क्या होता है, एग्जामिनेशन हॉल में हम पैनिक करने लगते हैं कि टाइपिंग का इतना शोर आ रहा है। कई बच्चे पूछते हैं कि एग्जाम प्रेशर को कैसे टैकल करेंगे। एग्जाम प्रेशर को ऐसे ही टैकल किया जाता है, अगर आपकी स्पीड बहुत अच्छी है, 45 के ऊपर जा रहे हैं आप, यू आर इन सेफ साइड, ठीक है, यू आर इन सेफ जोन। 40 के आसपास है, 38 है, 35 है, बिल्कुल बॉर्डर पे हैं, तो रिस्की है थोड़ा, हमारे हैंड्स शिवर करने लगते हैं टाइपिंग के दौरान, ठीक है। मैंने और भी टाइपिंग की वीडियोस डाली हुई हैं, अगर आपको कोई भी डाउट्स होते हैं आप कमेंट कर सकते हैं। बट उस टाइपिंग की वीडियो जो टाइपिंग की साउंड की डाली है, आप नेक्स्ट 1 वीक तक एटलीस्ट अगर दिन में आप 2 या 3 बार प्रैक्टिस करते हैं 10-10 मिनट के सेशन, तो एक सेशन में उस टाइपिंग साउंड को सुन के ज़रूर करिए, स्पीकर कनेक्ट करके करिए, ठीक है। और फ़ोन से भी आप डायरेक्ट भी चला सकते हैं, बट स्पीकर कनेक्ट करके करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। और हेडफोन्स मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि उससे हेडेक भी हो सकता है आपके, तो उस टाइपिंग साउंड का अच्छे से फ़ायदा उठाइए। और अगर आपको कोई भी डाउट्स होते हैं, कोई भी क्वेरीज होती हैं, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग, कमेंट बिलो, ठीक है, आई विल रिप्लाई देम। और बस इतना ही रखते हैं वीडियो को। सो ऑल द बेस्ट गाइज, विश यू ऑल द बेस्ट, और अच्छे से टाइपिंग टेस्ट दीजिएगा। कोई भी कमेंट्स, कोई भी डाउट्स होते हैं, डू कमेंट, आई विल रिप्लाई टू देम। थैंक यू सो मच।